गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मोजित तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपण को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखे घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल भिडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम नंबर 1 आज आरंभ हो अनलक 5 आज आरंभ हो अनलक 5 तेज अनलक 5 किभली हेब रूपरेख से नहीं आरंभ हो चर्चा तेज दीर्घ दिन धरी समस्त धर्मानुष्ठान बंद रही अनलक 5 मंदिर खोलिबा कि नहीं रही समस्त नजर तेज सेहीपरि सिनेमा हॉल स्विमिंग पूल और थिएटर गुड़िक खोल कि नहीं से नहीं निष्पत्ति नेबे सरकार तेज अगस्ट मास अपेक्षा उभय देश एवं राज्य में सेप्टेम्बर मास अधिक संक्रमण मामला चिन्हट होती तेज अक्टोबर मास महामारी स्थिति सामान रही नहीं आकलन कर स्थित समस्त धर्मानुष्ठान सिनेमा हॉल स्विमिंग पूल एवं थिएटर खोल कि नहीं ताकू कल्पना जल्पना जारी रही नंबर 2 5 तारिख मैट्रिक सप्लीमेंटारी खाता देखा माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड पक्षर आसंता 5 तारिख चलित वर्षर मैट्रिक सप्लीमेंटारी और राज्य मुक्त विद्यालय सर्टिफिकेट 2 परीक्षा खाता मूल्यांकन आरंभ हो मूल्यांकन 3531 जन परीक्षकों को चयन कर चयन होता परीक्षकों नियुक्ति पत्र बोर्ड वेबसाइट www.bscodisha.ac.in छड़ा एवं जो विद्यालय शिक्षक मैंने खाता देखा चयन होती संपृक्त विद्यालय प्रधान शिक्षक वेबसाइट नियुक्ति पत्र डाउनलोड कर शिक्षकों को हस्तांतर करने सहित विद्यालय कार्य को अव्याहत देवाकू बोर्ड पक्षर सूचना दी एवं शिक्षक मैंने अक्टोबर 4 सकाल 10 मूल्यांकन केन्द्र जोग देवे और 5 तारिख सकाल मूल्यांकन आरंभ हो बोर्ड पक्षर निर्देश रही नंबर 3 नवेम्बर 2 खोल स्कूल आंध्र प्रदेश सरकार नवेम्बर 2 शिक्षानुष्ठान खोलने को निष्पत्ति नहीं तेज एथि राज्य में अक्टोबर 5 छात्र छात्री को किट वितरण करा विद्यार्थी स्कूल खोलने पूर्व निजर स्कूल यूनिफॉर्म प्रस्तुत करेंगे तेज मुख्यमंत्री कार्यालय अनुଯାयी प्रति किटे 3 जोड़ा पोशाक पाठ्यपुस्तक नोटबुक 1 जोड़ा जोता और 2 जोड़ा मोजा बेलट और गोटे स्कूल बैग रही तेज सरकार अक्टोबर 5 स्कूल खोलने को निष्पत्ति नहीं राज्य में महामारी स्थिति को दृष्टि रखी यह स्थगित रखी एवं नवेम्बर 2 शिक्षानुष्ठान खोलिया को सरकार निष्पत्ति नहीं नंबर 4 आसब आउ एक बड़ पैकेज मे मासरे केंद्र सरकार पक्षर एक बड़ पैकेज घोषणा कर विभिन्न महलू यह समालोचना कर तेज चाहिदा सृष्टि एक राशि पर्याप्त नुहे बोली कहुला तेज अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण एक साक्षात्कार कहते जोगाण और चाहिदा को ऊपर को नेबापी यह पैकेज पर्याप्त नुहे बोली से कहते एवं तेज से आहरी स्वीकार कर अर्थनीति आउ एक बड़ पैकेज आवश्यकता रही से कहते तेज सूचना योग्य महामारी संक्रमण को रोकने देश में जारी कर 68 दिनिया लॉकडाउन जो अर्थनीतिर भारी मूल्य देवाक पड़ी तेज मे मासरे सरकार घोषणा कर पैकेज को विभिन्न महलू समालोचना करसूची तेज चाहिदा सृष्टि यह राशि पर्याप्त नुहे बोली से कहते नंबर 5 अक्टोबर 4 तारिख में यूपीएससी सिविल सर्विसेस परीक्षा अक्टोबर 4 तारिख में होगा निर्धारित होता सिविल सर्विसेस प्रिलिमिनारी परीक्षा बातिल लगी आवेदन गुड़ी को बुधवार दिन सुप्रीमकोर्ट खारज किंतु एसह सुप्रीमकोर्ट केंद्र सरकार को निर्देश देते शेष उद्यम अवतीर्ण होता आशायी प्रार्थी निमंते किछि कोहल एवं यही परीक्षा कराइबा निमंते यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन यूपीएससी 50 कोटी अधिक टंका खर्च कर सारी कथा मंगलवार दिन सुप्रीमकोर्ट में खारज कर एक सत्यपाठर जमापड़ी नंबर 6 आसंता 24 घंटा मध्य यही सब जिले में बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षार संभावना आसंता 2 दिन राज्यर अधिकांश जिले में बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा एवं किछि स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे एणु आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर यही सब जिलागुड़ी को येलो वार्निंग जारी किंतु यापर राज्य में आउ विशेष वर्षा होना एवं मौसुमी दुर्बल रही पाग सुखिला एवं आकाश निर्मल रहिबो एवं 2 दिन पर तापमात्रा बढ़ियो बोली केन्द्र पक्षर सूचना प्रदान करा
तेबे घूर्णिबलर प्रभाव में आज उत्तर ओडिशा समेत उपकूल आभ्यंतरण और दक्षिण ओडिशार अनेक स्थान में बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा हेब एवं किछि स्थान में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही आसंता 24 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक कटक जगतसिंहपुर जाजपुर केन्द्रापड़ा गजपति गंजाम खोर्धा पुरी नयगढ़ मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कलाहांडी कंधमाल ढेंकानाल और मयूरभंज आदि 19 जिले केतेक स्थान में झड़ तोफान जनित वर्षा हेब तेबे एथिसह गंजाम गजपति पुरी कंधमाल और जगतसिंहपुर आदि जिले केतेक स्थान में प्रबल और अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही एणु यह सब जिलापाई केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। नंबर 7 राज्य पुणी 14 जनक महामारी रे मृत्यु राज्य पर दुख खबर राज्य पुणी 24 घंटा मध्य 14 जनक महामारी मृत्यु घटी जहाँफल यह मिसे राज्य में मृत्यु संख्या 842 को वृद्धि पाई एने राज्य स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग पक्ष सूचना प्रदान कर राज्य में जो 14 जनक महामारी रे मृत्यु घटी से अच्छा बालेश्वर जड़े भद्रकरू जड़े बालेश्वर 2 जन कटकरू जड़े गंजामरू जड़े कलाहांडी जड़े कंधमालू जड़े खोर्धा जिलूर जड़े नयगढ़ जिलूर 3 जन और पुरी जिलूर 2 जन रही एमाने समस्ते महामारी हस्पिटाल चिकित्सित होता समय मृत्युवरण करपड़ी। नंबर 8 दुर्गा मूर्ति विवाद अक्टोबर 9 को घुंचिला परवर्ती शुणाणी कटक दुर्गा पूजा मूर्ति उच्चता मामलार परवर्ती शुणाणी आसंता अक्टोबर 9 तारीख को घुंचिला तेबे मूर्ति उच्चता विवाद नहीं जवाब मागिଛନ୍ତି हाईकोर्ट तेबे तल तेलेंगा बजार एवं फिरिंगी बजार पूजा कमिटी मामलार शुणाणी करी राज्य सरकार को जवाब मागिଛନ୍ତି हाईकोर्ट एवं मूर्ति को सुरक्षा देवा अदालत सरकार को निर्देश देते यह मूर्ति उच्चता नहीं कमिशन को क्षमता प्रसंग में जवाब मागिଛନ୍ତି हाईकोर्ट एने पूजा कमिटी पक्ष लड़ुवा आईनजीवी अशोक महापात्र सूचना प्रदान करिसेंती। नंबर 9 महामारी समय राज्य को आसूची 277 श्रमिक स्पेशल ट्रेन महामारी भय देश में विभिन्न प्रांतर ओडिशा फेरुंट 8,53,777 प्रवासी ओडिया तेरे गुजरात तमिलनाडु और केरल भली राज्य प्रवासी श्रमिक माने 277 श्रमिक स्पेशल ट्रेन व्यवस्था करा जार भड़ा बाबद को पूर्वोत्तर रेलवाई को राज्य सरकार प्रदान कर 9 कोटी टंका तेरे ओडिशा फेरी प्रवासी मध्य केते श्रमिक अच्छा से कौन तथ्य नहीं एने ब्लकवारी तथ्य संग्रह करा कांग्रेस विधायक संतोष सिंह सालुजा एक प्रश्नर उत्तर रखी गृह को जनइछंती श्रम मंत्री सुशांत सिंह। नंबर 10 टीका उत्पादन द्विगुणित कर सेरम इंस्टीट्यूट हैदराबाद स्थित विश्वर सर्वबृहत टीका प्रस्तुतकारी कंपनी सेरम इंस्टीट्यूट एक बड़ घोषणा करिछि तेबे कंपनीर टीका उत्पादनकारी क्षमता द्विगुणित कर 20 कोटी डोज महामारी टीका प्रस्तुत करिबा बोली ट्वीट जोगे सूचना प्रदान करिछि तेबे पूर्व सेरम इंस्टीट्यूट 10 कोटी डोज प्रस्तुत करिबा बोली घोषणा करिथिला किंतु भारत समेत विश्वर गरीब तथा मध्यवित्त देशगुड़ी को टीका पहुंचार उद्देश्य यही निष्पत्ति परिवर्तन होइछि एवं 20 कोटी डोज टीका उत्पादन करने लक्ष्य कंपनी यार प्रस्तुति आरंभ कर देछि एवं सबकिछि सुचारू रूपे चलिले 2021 जून सुधा टीका जनसाधारण को व्यवहार निमंते उपलब्ध हो पारे बोली सेरम इंस्टीट्यूट ट्वीट जोगे सूचना प्रदान करिछि। नंबर 11 स्टेट बैंक नुआ ऑफर सस्ता है यह सब ऋण महामारी संकट समय देश में सबुठारु बड़ बैंक एसबीआई फेस्टिव ऑफर देछि जदि आप नुआ घर कि नुआ कार किणवा चाहते तेबे आपण एसबीआई यह सुजोग लाभ शीघ्र उठातु तेबे एसबीआई गोल्ड लोन ग्राहकों स्पेशल ऑफर रही तेबे यूनो कार सुना कि व्यक्तिगत ऋण पर आवेदन कर ग्राहक मान प्रोसेसिंग फी छाड़ कर कार ऋण उपर बैंक पक्षर 7.5 भली कम सुध हार ऋण प्रदान कर एसबीआई तरफ जारी होता प्रेस रिलीफ अनुसार गृह ऋण उपर बैंक तरफ स्वतंत्र उत्सव ऑफर घोषणा कर मंजूर होता प्रकल्पर गृह ऋण उपर प्रोसेसिंग फी नहीं एवं ग्राहक मान क्रेडिट स्कोर एवं ऋण परिमाण उपर आधार कर सुध हार 0.10% भली स्वतंत्र रिहाती पाइबे। नंबर 12 मास दुर्नीति दोषी सब्यस्त हेले छाड़बेनी सरकार महामारी काल में मास दुर्नीति प्रसंग में बड़ बयान देले स्वास्थ्य मंत्री नव दास तेज महामारी किट किणारे आसुवा दुर्नीति अभियोग लोकायुक्त पाखरे विचाराधीन अच्छी तेज तदंत पर जी दोषी सब्यस्त हेबे तांको विरुद्ध कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण कर स्वास्थ्य मंत्री तेज मास दुर्नीति प्रसंग में गतकाली सरकार को विरोधी हलाकटा करुवा गतकाली गृह में उत्तर रखिंट विभाग मंत्री एवं से महामारी परिचालन में संपूर्ण विफलता नहीं विरोधी आणुवा मुलतवी प्रस्ताव उपर गृह में विवृत्ति रखिंट नवदास एवं स्वास्थ्य मंत्री कहते जे अन्य राज्य तुलन में ओडिशा नियंत्रण भितर रही महामारी बोली से कहते। नंबर 13
आसिला प्रवासी श्रमिकों ପାଇଁ बहुत बड़ खबर। गतकाली विधानसभा राज्य सरकार को समालोचना कर विरोधी दलर नेता। तेज महामारी कारण ओडिशा फेरी प्रवासी मानक राज्य सरकार कर्मसंस्थान जोगे देवार विफल होती विरोधी दलर नेता प्रदीप्त नायक। तेज विरोधी दलर नेता प्रदीप्त नायक यह प्रसंग उठाई कहते महामारी कारण विभिन्न राज्य में काम करुवा प्रवासी ओडिया माने राज्य को फेरी हेले राज्य सरकार तांको सठिक भाव में रखी पारिले नाही। सेमानक पई सरकार कर्मसंस्थान व्यवस्था करिवार विफल हेले तेणु सेमाने बाहर राज्य को काम पाई पुणी थरे जाउछंती। तेबे राज्य सरकार सेमानक पई रोजगार सृजन करि पारि नाहंती बोली से कहिसंती। नंबर 14 भारत रेलवे ट्रैक रे खूब शीघ्र गड़िबाकू जाउछि घरोई ट्रेन। देशर प्रथम घरोई ट्रेन तेजस पार्वण पूर्व ट्रैक रे गड़िबा नै आईआरसीटीसी पक्षर सूचना मिली। तेबे आईआरसीटीसी पक्षर अक्टोबर 17 तारिख ठारो तेजस ट्रेन चलाचल करने नहीं रेल मंत्रालय को अनुमति मागी। लीज मार्क क्षमा करने चिठी रे अनुरोध करा जायछि। तेबे कही रखुछु कि यही घरोई ट्रेन 2020 आरंभ दिल्ली लखनऊ अहमदाबाद मुंबई और वाराणसी इंदौर मध्य चली हेले महामारी पे 22 मार्च यह बंद रखा जायतिला। तेबे सूचना था कि घरोई ट्रेन परिचालन क्षमता आईआरसीटीसी हाथ में रही। नंबर 15 महामारी मुकाबला पाई ओडिशा को प्रशंसा कला विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO। महामारी मुकाबला क्षेत्र में ओडिशा पदक्षेप प्रशंसनीय। तेज महामारी संकट पूर्व प्रतीकात्मक पदक्षेप नहीं राज्य सरकार। एथिपे ओडिशा सरकार को तारीफ कर विश्व स्वास्थ्य संगठन किंबा WHO। यापर ट्वीट जोगे सूचना प्रदान कर मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक एवं से कहते राज्य सरकार महामारी रणनीति स्वतंत्र महामारी हॉस्पिटल प्रतिष्ठा टेस्टिंग वृद्धि एवं पंचायत स्तर में महामारी मुकाबला एवं परिचालन को तारीफ कर विश्व स्वास्थ्य संगठन बोली से कहते। एवं से आहरी कहते देशर प्रमुख राज्य भाव कि प्रथम राज्य भाव में महामारी मुकाबला क्षेत्र में कड़ा पदक्षेप नहीं ओडिशा बोली से कहते। नंबर 16 आयकर विभाग बढ़ेला टैक्स भरिबार अंतिम तारीख। आयकर विभाग बुधवार बढ़ुवा महामारी प्रादुर्भाव को दृष्टि रखी आसेसमेंट ईयर 2019-20 आयकर रिटर्न फाइल दाखल करिबार समय सीमा को 2020 नवेम्बर 30 को वृद्धि करिसंती। तेबे यह पूर्व टैक्स भरिबार शेष तारीख सेप्टेम्बर 30 थिला एवं सीबीडीटी एक ट्वीट जरिए कही यही मुश्किल समय लोकों को हेउतिबा असुविधा को दृष्टि रखी किंबा आखि आखरे रखी यही निष्पत्ति नियाଯାଇଛି बोली सूचना रही। नंबर 17 आसिला कालिया योजना को नहीं आउ एक बड़ खबर। एबे भी आसिला कालिया योजना को नहीं आउ एक बड़ खबर। तो फ्रेंड्स वर्तमान कालिया योजना को नहीं समस्त को खूब शीघ्र टंका मिलवाक जाऊँगी किंबा आर्थिक सहायता मिलवाक जाऊँगी जहाँकि आपण मैंने जानवा निहाती आवश्यक यही खबरटी। तो फ्रेंड्स सरकार आर्थिक संकट दुर्बलता एवं चाषी को दुर्बलता को देखी पुणी थे यही योजना माध्यम आर्थिक सहायता देवाई अंटा भिड़ी सूचना रही। तेज सरकारी सूत्र प्रकाश अनुଯାयी यही मास मध्य समस्त को आर्थिक सहायता देवाई सरकारी सूत्र प्रकाश पाई जहाँकि आपण मानक बहुत बड़ा खुशी खबर। कारण जो किछ पूर्व जो यही कालिया नौकरी बंद उठीला तेज बर्तमान से ही प्रॉब्लम एवं सल्व हो सारी जहाँकि आपण मानक बहुत बड़ा खुशी खबर। एवं यही कालिया योजना को नहीं एवं 90% हिताधिकारी जांच सरीगणी। तेणुक यही योजना माध्यम पुणी आर्थिक सहायता खूब शीघ्र मिले सूचना रही। तेणुक आपण मैंने आउ किछ दिन अपेक्षा करते निश्चित थांतु एवं जो दिन ही टंका देवा तारीख घोषणा हो आम आपन को आ गोटे वीडियो माध्यम आम ही चैनल माध्यम सर्वप्रथम जनईदेवु ताकू देखिए आप कन्फर्म हो।